क्या हाल है सब भाइयों का? ठीक है। भाई ये बैकलाइट का मल्टी कलर है। जो मैं आपको ये इसका डेमो वीडियो एक दिखा रहा हूँ, ये चेक करें। अगर किसी भाई को चाहिए वो मुझसे होलसेल रेट पे परचेज कर सकते हैं। पार्क टू भाई मोटर वर्कशॉप उग्गो की, वहाँ से होलसेल रेट पे मिल जाएगा। और ये बहुत ही प्यारे मल्टी कलर देता है। ये देखें, ब्रेक के साथ भी इसका कनेक्शन हो जाता है और आम लाइट के साथ भी इसका कनेक्शन हो जाएगा। मल्टी कलर है इसलिए बहुत ही प्यारी लाइट देगा। तो जिस भाई को भी चाहिए वो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें, इंशाल्लाह प्रोवाइड कर देंगे। ओके सर, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।